और मैं आज आप लोग देख रहे हैं हमारा YouTube चैनल MAH सुपर किड्स। जैसा कि मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में बताया था, हमारे एग्जाम्स हो चुके हैं ख़त्म और अब हमारी एक्टिविटीज़ हो चुकी है स्टार्ट। और अब हमारी एक्टिविटीज स्टार्ट होने वाली यूनिफॉर्म भी आ चुके हैं, जिन्हें आज की वीडियो में अनबॉक्स करने वाले हैं। लेट्स चेक इसके अंदर क्या है। और जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, अब इससे हम खोल के देखते हैं। ये देखें, ये है मेरा, बल्कि ये तो है मीरब का कोट, और ये एक ट्राउजर भी है, ये भी मीरब की ही है, हमारे स्कूल की है। लगता है आज सारा कुछ मीरब का ही निकलने वाला है। ये है मेरा, क्योंकि मुझे साइड से पता चल जाता है कि क्या चीज़ किसकी है। ये दोनों चीज़ें मेरी हैं, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। और जो अगर आप इसके पीछे देखेंगे तो हमारे स्कूल का नाम लिखा हुआ है लाहौर ग्रामर स्कूल। ये हमारे स्कूल की एक्टिविटी यूनिफॉर्म्स हैं, और ये तो आप लोग जानते हैं। फिर हंसी भी बचा पीछे ये भी एक शर्ट है जो कि मीरब की है, और ये वाली और ये है मेरी। ओके, अब हम इसे ट्राई करने वाले हैं। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, हमने कपड़े चेंज कर लिए और जो स्टफ है ये भी बहुत ही अच्छा है, कंफर्टेबल। अब आपको इसकी बैक साइड भी दिखा देते हैं, जो कि दिखाएगी मीरब, जो कि है लाहौर ग्रामर स्कूल। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हम मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।